जैसे कि आप लोग जानते हो दोस्तों, हमारा फार्म में सर्दी लगी हुई है, तो आज और कल 2 दिन के अंदर हमारा फार्म में सर्दी खत्म करेंगे। तो चलो दोस्तों, मैं ट्रीटमेंट दिखाता हूँ कैसे ट्रीटमेंट किया जाता है। सबसे पहले दोस्तों हमको करना है फार्म में स्प्रे करने से क्या होगा, हमारा फार्म में जो भी वायरस बैक्टीरिया जो भी रहेगा सब खत्म हो जाएगा। हमारा फार्म में टोटल 3 मेडिसिन से स्प्रे किया जाता है। पहला नंबर पे आता है वीरासिड एस, दूसरा नंबर पे आता है ब्रीथिज और तीसरा नंबर पे आता है स्ट्रेसनिल। हमारा फार्म में अभी सर्दी लगी है तो एक दिन में 2 बार स्प्रे करेंगे। आज सुबह स्प्रे करेंगे स्ट्रेसनिल और शाम को स्प्रे करेंगे ब्रीथिज। इसको 1 लीटर पानी में 15 ml स्ट्रेसनिल डालना रहता है। यह है दोस्तों ब्रीथिज, इसको भी हर 1 लीटर में 15 ml डाल के आज शाम को स्प्रे करेंगे। बर्ड्स का इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए हम 2 मेडिसिन यूज करने वाले हैं। पहला वाला है पेरीवेक प्लस और दूसरा वाला है नेकेड प्लस। ये 2 मेडिसिन हमारा फार्म में आज सुबह देंगे। इसको आपका फार्म में यूज कर सकते हो। हर 1 लीटर में 2 ml मेडिसिन डालना रहता है, पेरीवेक प्लस और नेकेड प्लस दोनों। ये सिप्रोक्सिन हम 6 घंटे के लिए बर्ड्स को आज पीने के लिए देंगे। आपका फार्म में भी आप 6 घंटे के लिए आप यूज कर सकते हो। जितना पानी पीते हैं 6 घंटा में, उतना पानी में ये डाल के यूज कर सकते हो।